पहले शायरी किंग बैज 99, फिर सबका फेवरेट टोटल गेमिंग, फिर आप सभी का प्यारा भाई मास्टर जेरी और अब फ्री फायर कम्युनिटी का नेता, हेडशॉट्स का बादशाह, दोस्तों का दोस्त, स्टारों का स्टार रायस्टर भी कर चुका है अपना फेस रिवील। ये क्या हो गया? लेकिन आप सभी को क्या फ्री फायर कम्युनिटी का इतना ज्यादा बड़ा लेजेंड अपना फेस रिवील भी कर दिया, लेकिन आप में से 99% प्लेयर्स को अभी तक इस बारे में पता ही नहीं है, क्योंकि आप लोगों ने सिर्फ फर्जी यूट्यूबर्स को सब्सक्राइब करके रखा है, जिनका मेन काम सिर्फ आप सभी को लूटना है। लेकिन कभी हमको भी सब्सक्राइब करके देखो, कंटेंट